أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج اور کل ان شاء اللہ صبح و شام کی جو دعائیں ہیں ان دعاؤں کی شرح کی جائے گی ان شاء اللہ، کیونکہ بڑی تعداد میں مسلمان دعاؤں کا اہتمام کرتے ہیں. مسجدوں میں جو مکتب چلتے ہیں اس میں بچوں کو پابندی سے دعائیں سکھاتے ہیں، اور گھر کی خصوصاً جو خواتین ہیں وہ اس کا بہت اہتمام کرتے ہیں، اور اچھی خاصی تعداد مردوں کی بھی مسجدوں میں اس کا اہتمام کرتے ہیں. ان سب کے باوجود محسوس یہ کیا گیا کہ اس کا معنی مفہوم بڑی تعداد میں لوگوں کو نہیں پتہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توفیق سے یہ جو مسجد ہے اس کے ذمہ داران ہی کی وجہ سے اس عنوان کا انتخاب کیا گیا ہے، تاکہ مسلمانوں کو اس کا فائدہ ہو اور زندگی میں برکت ہو. اب اس نشست میں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ذکر ہے، جو اذکار ہیں، اس کی اہمیت اور خصوصاً صبح شام کی دعاؤں کی جو اہمیت ہے وہ اس نشست میں بتاؤں گا انشاءاللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، صحیح مسلم کی، کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یذکر علی کل احیانی، آپ علیہ الصلاۃ والسلام یعنی ہر وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے تھے. اس روایت کو امام بخاری رحمہ اللہ بھی اپنی الجامع الصحیح کی جو کتاب الحیض ہے اس میں معلق روایت لائے ہیں تعلیقا، لیکن یہ صحیح مسلم میں روایت موجود ہے موصولا. آپ علیہ الصلاۃ والسلام ہر وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کے لیے نمونہ بنایا ہے. لیکن جس آیت کریمہ میں اللہ کے رسول کا نمونہ ہونے کا ذکر ہے، اس آیت میں ایک خاص بات بھی ہے ذکر و اذکار سے متعلق. سورۃ الاحزاب میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. غور کیجیے آپ، اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو جو نمونہ بنایا ہے، کہا کہ اللہ کے رسول کی جو زندگی ہے، بحیثیت رسول آپ جو نمونہ ہیں کن لوگوں کے لیے؟ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے امید کرتا ہے، امید رکھتا ہے، جس کا آخرت پر ایمان ہے، اور جو بہت زیادہ اللہ کا ذکر کرتا ہے. یعنی اس کو الگ سے بیان کیا گیا، جو اللہ تعالیٰ کا بکثرت ذکر کرتا ہے اس کے لیے بہترین نمونہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ آپ ہمہ وقت ذکر کرتے تھے. یہ بہت اہم بات ہے رسول اللہ کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا جو ذکر ہے بہت عظیم عبادت ہے، بہت بڑی عبادت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ العنکبوت میں بیان فرمایا، اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نماز سے بھی بڑی عبادت بتایا اللہ نے ذکر کو. یعنی ذکر اس لیے کہ ہمہ وقت کی جانے والی عبادت ہے، ہر پہلو کی جانے والی عبادت ہے، تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس عبادت کو بہت عظیم عبادت قرار دیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ذکر سے متعلق، آپ غور کیجئے کتنی عظیم عبادت ہے، کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں ہم عجیب عجیب محسوس کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ذکر سے متعلق. مثلا
ज़करिया अलैहिस्सलाम का वाक़िया मशहूर है। आपको औलाद नहीं थी, बड़ी उम्र में बहुत बूढ़े हो गए थे। आम तौर पर इंसान की जो फितरत है, इस एतबार से आपके लिए औलाद होना नामुमकिन था फितरी तौर पर। उनकी बीवी का भी यही मामला था, लेकिन अल्लाह ताला ने नवाज़ा आपको, कुव्वत दी आपको। लेकिन उसमें हमारे मौजू से मुताल्लिक, ज़िक्र से मुताल्लिक जो बात है, अल्लाह ताला ने फरमाया कि हुनालिका दुआ ज़करिया रब्बा قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقرة قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار। ये सूरह आले इमरान की आयतें हैं। इन आयतों में क्या मफहूम है वो मैं बता देता हूँ आपको इख्तिसार के साथ कि अल्लाह सुबहान व तआला ने ज़करिया अलैहिस्सलाम को एक मंजर दिखाया कि वो जो मरियम उनकी कफालत में थी, उनके पास गए वो, तो अचानक एक अच्छी खासी चीज़ें खाने की देखी उनके पास। इनको ताज्जुब हुआ कि इनके पास कोई पहुंच ही नहीं सकता था, कैसे ये सब चीज़ें पहुंच गई खाने पीने की, और इतनी उम्दा। वो खाने पीने की चीज़ें क्या क्या थी, अहादी से साबित नहीं है लेकिन इसराइली रिवायात हैं। जो भी रही हो, सबसे उम्दा ग़िज़ाएँ थीं, बेमौसम के फल भी बताए जाते हैं बहरहाल। लेकिन चीज़ें वो थी जो बहुत अहम भी थी, लेकिन पहुँचाने वाला कौन, कोई पहुँच ही नहीं सकता था वहाँ पर। तो आपने उस दुआ से असर लिया कि जब बग़ैर असबाब के यहाँ तक चीज़ें इनको पहुँच सकती हैं तो मुझे औलाद क्यों नहीं हो सकती। उससे उन्होंने वो असर लिया वो, और अल्लाह ताला से जम के दुआ की, और अल्लाह ताला ने आपको खुशखबरी भी दे दी। लेकिन आपने कहा कि ऐ अल्लाह, ज़ाहिरी तौर पर मेरी और मेरी बीवी की हालत तो ऐसी नहीं है कि औलाद हो। अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ताला जो चाहता है करता है, फ़ाअलुल लिमा युरीद। कहा कि ऐ अल्लाह, इसमें मेरे लिए एक निशानी क्या होगी, कैसे ये बात साबित हो सकती है कि हमारे लिए औलाद है, जबकि ज़ाहिरी एतबार से नहीं हो सकती है। अल्लाह ताला ने कहा कि ठीक है, तीन दिन गुफ्तगु नहीं करना। गौर कीजिए आप इस बात पर, तीन दिन बात नहीं करेंगे। कोई पूछे आपकी तबीयत कैसी है तो इशारे में कहना कि हाँ अच्छा हूँ, ज़ुबान से नहीं, कौल से नहीं। कोई कुछ आपसे कहें, खाना खाए या कहाँ जा रहे हैं, जब बस आप इशारे से गुफ्तगु करें, गुफ्तगु ना करें। अल्लाह सुबहानहू व तआला ने कहा कि सिर्फ मखलूक के साथ वो बात नहीं करेंगे आप, लेकिन वज़कुरुल्लाह कसीरा, जिक्र वो तो खूब होना चाहिए, उसके लिए पाबंदी नहीं, वो तो हमा वक्त। मखलूक से गुफ्तगू वो नहीं होना चाहिए तीन दिन, सिर्फ रम्ज, सिर्फ इशारा, जिक्र असकार वो तो खूब करें, खूब करें, सुबह शाम करें। सुबहान अल्लाह, गौर कीजिए आप। हम में से सब जानते हैं मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान पर लुकनत थी, ज़ुबान तेज़ी से चलती नहीं थी, अच्छी तरह गुफ्तगू नहीं कर सकते थे, ज़ुबान में बंधन थी उनकी, जिसकी वजह से साफ और अहसन तरीके से बात नहीं कर सकते थे। एक ऐब होता है वो किसी के लिए भी, खुसूसन एक मर्द के लिए, क्योंकि औरत के मुकाबले में मर्द ऊंची आवाज़ से बात करता है और तेज़ बात करता है, और उसकी ज़ुबान पर लुकनत एक बहुत बड़ा ऐब है। और अल्लाह ताला ने आपको नबूवत के लिए इंतखाब किया, इज़हब इला फिरऔना इन्नहु तगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के सामने अपना वो उज़्र रखा, ला यंतलिकु लिसानी, कि अल्लाह मेरी ज़ुबान तो चलती ही नहीं है, मेरी ज़ुबान तो चलती ही नहीं, कैसे गुफ्तगू करूँ मैं। अल्लाह ताला से कहा कि रब इशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी, लायंतलिकुलिसानी ये सूरह ताहा की आयत नहीं है, लेकिन सूरह ताहा में ऐसे है कि इधब इला फिरऔना इन्नहु तगा قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اجدد به ازري واشركه في امري। अल्लाह ताला से एक तो अपना उज़्र सामने रखा कि अल्लाह मेरी ज़ुबान साफ़ हो जाए, अच्छी तरह गुफ्तगू कर सकूँ,
सामने वाले मेरी बात को अच्छी तरह समझ सकें और मुझे मेरे भाई को भी मेरे साथ भेज दे, मुझे कुव्वत महसूस होगी। ये सब क्यों मांगा अल्लाह से? उन्होंने कहा कि कई नुसब्बिहा का कतीरा व नज़कुरा का कतीरा, मेरी ज़ुबान क्यों मांग रहा हूँ मैं, मेरी ज़ुबान अच्छी हो ताकि लोगों के सामने खूब बात कर सकूँ मैं, ये तो मकसद नहीं मेरा, तो मखलूक से मामला हो गया। मेरी ज़ुबान अच्छी इसलिए कर दे कि कई नुसब्बिहा का कतीरा व नज़कुरा का कतीरा, मैं तेरा खूब जिक्र करूँ, तेरी खूब तस्बीह बयान करूँ, मेरी ज़ुबान का असल ताल्लुक तो ये है। कितनी बड़ी बात है, ज़ुबान पर उज़्र था, अल्लाह से दुआ मांगी। आप पूरा कुरान उठा के देख लें, हर जगह सिर्फ मूसा ही बात करते नज़र आ रहे हैं, सिर्फ वही कह रहे हैं, हालांकि उन्होंने हारून के लिए दुआ की थी, वो अफ़सहु मिन्नी लिसानन, सूरह क़सस के आए थे, वो मुझसे अच्छी तरह गुफ्तगू करते, उनको नबी बना दे, लेकिन अल्लाह ने इनकी ज़ुबान इतनी अच्छी कर दी कि हमेशा यही बात कर रहे हैं। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला से हुस्न गुफ्तगू उन्होंने जो मांगा अल्लाह के ज़िक्र के लिए, बहरहाल ज़िक्र कसीर की बात आती है कुरान में, खूब ज़िक्र करने की। वज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़ाकिरात अअद्दल्लाहु लहुम मग़फिरतन व अजरन अज़ीमा। सूरतुल अहज़ाब में अल्लाह ताला ने अहले ईमान की एक सिफ़त ये भी बताई, मर्दों की, ख़वातीन की, कि वो खूब ज़िक्र करते हैं, बकसरत अल्लाह का ज़िक्र करते हैं। बकसरत अल्लाह का ज़िक्र करते हैं क्या माना उसका? जैसे कि अल्लाह ताला ने कहा या अय्युहल्लज़ीन आमनु उज़्कुरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरा, अल्लाह का खूब ज़िक्र करो, खूब ज़िक्र करो, क्या मतलब है इसका? अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा कहते हैं इससे मुराद ये है कि अज़्ज़िक्र फ़ी अदबार सलावात, पंज वक्ता नमाज़ों के बाद जो दुआएँ जो होती हैं, जो अज़कार जो पढ़े जाते हैं, वो गुदुवन व आशियन, सुबह शाम की जो दुआएँ होती हैं, वो कुल्लमस्तयक़ज़ मिन नौमी, जब जब एक शख्स अपनी नींद से बेदार होगा जो दुआएँ पढ़ेगा वो, और जब जब उसे कुल्लमा राहा कुल्लमा गदा मिन मंजिली ज़िक्र अल्लाह ताला, जब भी अपने घर से निकलेगा, जब भी अपने घर में आएगा, दुआ पढ़ेगा, सलाम करेगा, तो ये यही मकसूद है वहाँ पर। तो बकसरत दुआ करने का यही मतलब होता है। एक बहुत बड़े आलिम दीन हैं, बहुत अजीम मुफ्ती हैं, अबू अम्र इब्न सलाह रहमतुल्लाह, इल्मी दुनिया में बहुत बड़ा मकाम है उनका, बहुत मशहूर हैं, मुस्तरहुल हदीस पर उनकी किताब बहुत शोहरत पाई, बहुत बड़े मुफ्ती थे अपने दौर के, दिमिश्क के, और एक दारुल हदीस शर्किया एक मदरसा था, उसके वो सदर मुदर्रिस थे, बहुत बड़े आलिम दीन, कई किताबों के मुसन्निफ, मशहूर, आमतौर पर लोग वाकिफ़ नहीं रहते लेकिन इल्मी दुनिया की चुनिंदा शख्सियात में से हैं। उनसे मुतालिक इमाम अबू ज़करिया अन्नववी रहमतुल्लाह, उनकी जो किताब है अल अज़कार, उसमें उनसे एक सवाल नकल किया है, उनसे सवाल जवाब, उनसे पूछा गया कि वज़ाकिरीन अल्लाह कसीरा, खूब जिक्र करने वाले से क्या मुराद है, मेयार क्या है, कितना जिक्र करना चाहिए? तो उन्होंने जवाब दिया कि कोई भी मुसलमान इज़ा वाज़ब अल अदिया अल मअसूरा अल मुस्बिता, एक मुसलमान वो दुआएं जो किताब व सुन्नत में साबित हैं, जो अल्लाह के रसूल से मनकूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका एहतिमाम करता है पंज वक्ता नमाज़ों के बाद, सबाहन व मसाअन लैलन व नहारन, सुबह शाम मुख्तलिफ अहवाल में, अगर कोई इसका एहतिमाम करते रहता है अब अपनी ताकत के बकदर, तो फिर वो वज़ाकिरीन अल्लाह कसीरा में शुमार होगा उसका। तो उसमें सुबह शाम की दुआएं बहुत माना रखती हैं, सुबह शाम की दुआओं का ख़ास एहतमाम करवाया अल्लाह ने कुरान में। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया सूरतुल अहज़ाब में या अय्युहल्लज़ीन आमनु उज़्कुरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला, कि सुबह शाम अल्लाह की तस्बीह बयान की जाए। सुबह शाम, सुबह शाम से मुराद रात दिन वो माना नहीं, 24 घंटे, यानी सुबह के वक्त में और शाम के वक्त में, ये माना उसका, सुबह में और शाम में। अल्लाह ताला ने खुद रसूलुल्लाह से कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरतुल मोमिन में वस्तग़फिर लिज़म्बिक वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका बिल अशी वल इबकार,
कि सुबह और शाम को अल्लाह ताला की खुसूसी हम्द व सना बयान करो, खुसूसी तौर पर अल्लाह ताला के हम्द व सना सुबह शाम के अलग अवकात में हो, हर वक्त हो लेकिन सुबह शाम में खुसूसी तौर पर एहतमाम करो किया जाए। वस्बिर अला मा यकुलून वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका क़ब्ल तुलूउ अश-शम्स व क़ब्ल अल-ग़ुरूब। सूरह क़ाफ़ में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रसूलुल्लाह से कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपके बारे में क्या कहते हैं, लोग आपसे क्या बर्ताव करते हैं, ठीक है अपनी जगह पर आप जमे रहें, अपने रास्ते पर आप सबात कदमी का मुजाहरा करें और सुबह शाम खुसूसी तौर पर अल्लाह के हम्द व सना करें, दुआएं पढ़ें, अज़कार पढ़ें, इससे आपको क़ुव्वत मिलेगी। ये आपको आपका कुछ नहीं कर सकते आप, क्योंकि हम्द व सना में अल्लाह ने वो क़ुव्वत रखी है एक मुसलमान के लिए, एक मोमिन के लिए। क़ुरान मजीद में इस तरह की बेशुमार आयतें हैं। सूरतुर रूम में अल्लाह ताला ने कहा फसुबहानल्लाह हीन तुमसून व हीन तुस्बिहून, कि सुबह शाम अहले ईमान जो करते हैं, सुबह भी आती है हमारी ज़िंदगी में, रात भी आती है हमारी ज़िंदगी में, उसमें खुसूसी तौर पर अल्लाह ताला का जिक्र होना चाहिए, खुसूसी तौर पर अल्लाह सुबहानहु व तआला की हम्द व सना होनी चाहिए। सुबह शाम से क्या मुराद है? सुबह शाम से मुराद अहले इल्म कहते हैं यानी फजर की नमाज के बाद से लेकर के तुलू शम्स तक, सूरज के तुलू होने तक, और अल अशी, अल आसाल, अल मसा, इन सब की मानी ये है कि असर की नमाज के बाद से लेकर के यानी गुरूब शम्स तक। अलबत्ता इसमें वसात है इंशाअल्लाह, अगर किसी ने किसी से चूक हो गई, किसी ने पढ़ा नहीं तो सूरज शुरू होने के बाद नहीं पढ़ेगा, नहीं, मिसाल के तौर पर मान लें कि किसी ने किसी से किसी को नींद आ गई, फजर के बाद सो गया हो और उठा तकरीबन 10 बजे, उठ करके सुबह के दुआएं पढ़ता है, लावास इंशाअल्लाह वसात है बिइज़्निल्लाह ताला, क्योंकि नींद आ जाने के बाद वो मुकल्लफ नहीं है। एहतमाम होना चाहिए उन अवकात में जिन अवकात में अल्लाह ताला ने खास तौर पर कहा है वसब्बिहू बुकरतन व अशिया। लेकिन अगर किसी से ऐसी चूक हो जाए, कोई किसी काम में रह गया हो, अकेला रह गया हो और वो मगरिब के बाद पढ़ लिया है, ईशा के बाद पढ़ लिया है, बिस्तर पर आया तब याद आया तब पढ़ लेना चाहता है, लाबास, लेकिन एहतमाम उन अवकात का हो जिन अवकात का अल्लाह ने जिक्र फरमाया है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यानी इन अवकात को छोड़ करके एहतमाम हो रहा है, कभी कभार असर के बाद पढ़ ले रहे, कभी कभार फजर के बाद पढ़ ले रहे, ये एक तरह से जो है चूक है, नादानी है, गफलत है। जो अवकात अल्लाह ने मुकर्रर किए हैं उन अवकात का एहतमाम होना चाहिए। हाँ, ऐसे जिस तरह से हम देखते हैं नहीं, कभी कभार जो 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 चीज़ें पाबंदी से जिस वक्त में होनी चाहिए, हम वसात के नाम पर, कुशादगी के नाम पर उन अवकात में अंजाम देते हैं जो उसका वह वक्त नहीं है, वो कभी हो सकता है, लेकिन पाबंदी उसी पर नहीं होनी चाहिए, पाबंदी उस पर होनी चाहिए जिन अवकात का नाम लिया गया है। बहरहाल मैं इस नशिस्त को ख़त्म करता हूँ, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ताकत के बकदर अल्लाह ताला का जिक्र करने और खुसूसन सुबह शाम की जो दुआएं हैं जो हमारा मौजू है, अल्लाह ताला हमें उसका एहतमाम की तौफीक अता फरमाए, उन दुआओं की बरकतों से हमें सआदतमंद बनाए। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका।